लग गया। लग गया। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको लोडर रक्शे के बारे में बताएंगे। टैबलेट एडजस्ट कर दिए और टैबलेट एडजस्ट करने का मुकम्मल तरीका आपको बताया जाएगा। टैबलेट एडजस्ट करने का क्या तरीका है वापस कर और टैबलेट एडजस्ट। आइए हम टैबलेट एडजस्ट करने का तरीका बताते हैं। सबसे पहले मैग्नेट साइड का ये स्क्रू है, ये खोलना है और इसके बाद टॉप कवर खोलना है टैमिक वाला। उसके बाद टैबलेट कवर खोलेंगे। टैबलेट कवर खोलना है, ये 10 नंबर बोल्ट लगा होता है। 10 नंबर बॉडी ये एल पाने से खोला जाएगा। दोनों साइड से जो 3 बोल्ट लगे होते हैं, इनमें 10 नंबर होते हैं। ये खुल गया। टैबलेट एडजस्ट करने का बहुत ही आसान तरीका है। इसके लिए आपके पास टूल किट होना ज़रूरी है। आप घर पे भी टैबलेट एडजस्ट कर सकते हैं, क्योंकि बगैर वर्कशॉप के आप टैबलेट एडजस्ट कर सकते हैं। सबसे पहले इसको यार कवर के ऊपर आता है, इसके ऊपर जो लगा होता है, यहाँ से आप टैमिक देख सकते हैं। ये वाला यहाँ से आपको पता चलेगा कि इंजन टैमिक पे है या नहीं। इसके बाद टैबलेट एडजस्ट किए जाएंगे। टैबलेट एडजस्ट करने में वाल जो है फुल क्लियर होना चाहिए। टैबलेट एडजस्ट करने के लिए टैबलेट की होनी चाहिए। टैबलेट की से हम एडजस्ट कर रहे हैं। टैबलेट एडजस्ट करने के बाद दोनों टैबलेट स्क्रू को अच्छी तरह से कस लेना है, फुल टाइट करना है। हो गया। ऐसे रखिए ना, फिर जो देखना ना तो लैपटॉप से किसी से भी पूरी भी तस्वीर आनी है। जो खड़ा रखोगे फिर वो फुल टाइट करने के बाद अच्छी तरह साफ़ सुथरा करके छाती से या कोई भी कपड़ा हो उससे साफ़ करके आप लगा दें। और एक चीज़ का ध्यान रहे, लीकेज ना हो। इसका जो टैबलेट छल्ला है इसे भी अच्छी तरह देख लें। अच्छी तरह देखने के बाद ये कस किया जाता है, फुल टाइट किया जाता है, ऑयल ना लीकेज हो। दोस्तों अब हम इसे टाइट कर रहे हैं। ये न्यू एशिया कंपनी का जो है ना लोडर रिक्शा है। इसकी जो पावर है 150 सीसी है। इस पे हम मैक्सिमम 1 टन वज़न डाल सकते हैं। ओरिजिनल है। हाँ अगर गलती ना पाई भी ना
ਇੱਥੇ ਗੱਡੀ ਜਿੱਥੇ ਗੱਡੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਚਲਾਈ ਵਿੱਚ ਘਾੜ ਰੋਡ ਤੇ ਰੱਖੀ ਗੱਡੀ ਦਾ ਗੇਅਰ ਪਾਦਾ ਜਦੋਂ ਗੱਡੀ ਜਾਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੋ ਗਿਆ ਆਜੋ ਕਾਜੀ ਚੱਲਣ ਡਿਆ ਆਹੋ ਲਾਇਆ ਕੋਈ 250 ਰੁਪਏ ਓਕੇ ਆ ਸਟਾਪ ਕਰ ਬੰਦ ਤੇ ਲਾ ਦੇਂਗੇ ਰੁਕ ਜਾਏਗੀ ਕੋਈ ਬੈਗ ਨਹੀਂ ਆ ਅੱਜ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਆ ਇਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਆ ਗਿਆ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਲਾ ਚਲੋ ਜੀ ਕਰੋ ਸਟਾਰਟ ਹਾਂ ਓਏ ਆ ਨੂੰ ਓਏ ਓਏ ਆ ਭੈਣ ਜੋ ਰੱਖ ਕੇ ਵਾਲਾ